केन्दुझर और कटक जिलार दुई जन छात्र स्टेट लेवल गोल्ड मेडल प्राप्त होइछंती। कंक्रीट कंस्ट्रक्शन वर्क ओडिशा स्किल 2023-24 गोल्ड मेडल सहित मानपत्र और 25,000 टंकार चेक पाई राज्य में प्रथम स्थान अधिकार करिसेंती। केन्दुझर जिला रोहित महाकुड़ यादव और कटक जिला सौम्य रंजन जेना उभय जिला पाई गर्व और गौरव आनिछंती। Concrete construction work. There are 2 gold medals here. Both goes to Rohit Mahakur Yadav, Government Polytechnic Bhubaneswar, and the next Soumya Ranjan Jaina, also gold from Government Polytechnic Bhubaneswar. Congratulations Rohit Mahakur Yadav, Soumya Ranjan Jaina for bagging gold in concrete construction work skill. Congratulations. I think they're going to be most reliable when it comes to construction work. Looking at Odisha having such great infrastructures of future, we have the best construction workers to hire. Congratulations. जिला और राज्य स्तरीय विभिन्न विभागर शह शह छात्र छात्री मानक मध्य शिक्षा और दक्षता उपरे 2 दिन धरी प्रतियोगिता आरंभ होइथिला। WSC वर्ल्ड स्किल सेंटर भुवनेश्वर ठारे विजेता छात्र छात्री मानक को पुरस्कार प्रदान कार्यक्रम समापन होइथिला। एही छात्र 2 जन गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक भुवनेश्वर ठारे सिविल इंजीनियरिंग तृतीय वर्षर छात्र भावे अध्ययन करंती। ओडिशार 5टी अध्यक्ष VK पांडियान महाशय मुख्य अतिथि भावे जोग दैथिले। राज्यरू आसीथिबा समस्त जिलार शह शह छात्र छात्री सामिल होइथिले। ACTVT चेयरमैन एवं डायरेक्टर तत्वावधान राज्य स्तरीय शिक्षा प्रतियोगिता छात्र छात्री मानक पुरस्कार वितरण होइथिला। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक भुवनेश्वर प्रिंसिपाल सुशांत कुमार पात्र, HOD शैलाजा भूया, देवाशीष बेहरा समेत शिक्षक और शिक्षयित्री शिक्षादान और सहयोग को छात्र माने श्रेय दैछंती। केन्दुझर रोहित महाकुड़ यादव और कटक सौम्य रंजन जेना को जिलावासी तरफ प्रशंसार सुଅ छुटुची। अनंत न्यूज़ फॉलो करंतु, शेयर करंतु एवं डेली नुआ न्यूज़ अपडेट पांतु।